साइंस कितनी कमाल की चीज होती है, इस ट्रिक को लास्ट तक देखने के बाद समझ जाओगे। सबसे पहले आपने इस तरह के 2 रेजर ब्लेड ले लेने हैं और 4 इस तरह की मैस्टिक्स लेकर आपने 2 मैस्टिक्स को टेबल पर रखना है और एक रेजर ब्लेड लेकर इसके आगे की तरफ इस तरह से टिका देना है। बिल्कुल इसी तरह से एक ब्लेड को पीछे की तरफ भी टिका देना है और इस पूरे पार्ट को 2 मैस्टिक्स और लेकर उस पर टिका देना है। ये कुछ ऐसा दिखने लगेगा और एक इस तरह की वायर लेकर इसे ब्लेड के ऊपर और नीचे दोनों साइड पे, ऐसा वीडियो में देख रहे हो, बिल्कुल इसी तरह से बांध देना है और किसी भी चीज की मदद से माचिस के ऊपर लगे इस बारूद को एक एक करके इस तरह से हटाकर अलग कर लेना है और चारों टुकड़े अलग कर लेने के बाद करेंगे हम अपनी इस ट्रिक को ट्राई। लेकिन उससे पहले अगर यहाँ तक वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर कर देना। अब एक कांच के गिलास को आपने पानी से पूरा भरकर इन ब्लेड्स को उसमें डाल देना है और वायर को प्लग में लगाकर ऑन करना है और 2 से 3 मिनट तक आपने वेट करना है जब तक इस पानी में बबल्स बनने शुरू ना हो जाए। और थोड़ी देर बाद ब्लेड्स पर इस तरह से बबल्स आकर चिपक जाएंगे और पानी भी गर्म होना शुरू हो जाएगा। आपने मुझे कमेंट करके ये बताना है कि इस प्रोसेस